नमस्कार दोस्तों, आज हम अमरिन की USB टू माइक्रो USB केबल की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये केबल काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये केबल 18 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। इसकी लंबाई 1.5 मीटर की है और ये काफ़ी फ्लेक्सिबल भी है। इसे आप amazon.com से इजीली खरीद सकते हैं और ये काफ़ी सस्ता भी है। और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए।